हेलो गाइस, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल 3 एडल्ट। तो हम आज तीनों एडल्ट एक पीछे आ रहा है अभी हम दो हैं। हम जा रहे हैं अभी दिल्ली सचखंड से 8:55 पे ट्रेन है, प्लेटफॉर्म नंबर 2 से जाएगी। 12:30 बजे वो दिल्ली पहुंच देगी। आप देख सकते हैं कि आज बारिश का मौसम हो रहा है, काफ़ी ओवरकास्ट है कंडीशन। ट्रैवलिंग के लिए वैसे मौसम बढ़िया है, धूप से राहत मिली है काफ़ी। आप देख सकते हैं चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन का हाल इस टाइम, हल्की बूंदाबांदी हो रही है। पीछे आ रहा है। नमस्कार दोस्तों, तो आज हम चंडीगढ़ से दिल्ली जा रहे हैं क्योंकि हमारा दिल्ली का पहला ब्लॉग है। तो सचखंड एक्सप्रेस है, क्योंकि राइट टाइम है 8:55 पे, क्योंकि आज चंडीगढ़ में भारी बारिश हो रही है। देख रहे हैं आप, देख सकते हैं बारिश का मौसम है, तगड़ी बारिश हो रही है यहाँ। बारिश का मौसम है, ज़बरदस्त बारिश हो रही है। हमारे यहाँ पे बीच चुके हैं। ये हमारी ट्रेन है, हमारा लास्ट भी डब्बा है, तो वहाँ जाते जाते और 3 मिनट बाकी है डिपार्चर में और 3 मिनट पूरे 3 मिनट बाकी, और 3 मिनट वहाँ पे जाने पहुँच जाएंगे, लग जाएंगे। दौड़ लेंगे नहीं तो। हमारी ट्रेन चंडीगढ़ से डिपार्चर हो रही है, क्योंकि राइट टाइम पे है। चंडीगढ़ में तो हैवी बारिश हो रही है यहाँ पे। 2 दिन से लगातार बारिश हो रही है, फिर हम दिल्ली जा रहे हैं। क्योंकि हम तीनों सारे भीग चुके हैं घर से आते आते। सफ़र का भी मज़ा होने वाला है।
चली गई वो नंबर 7 पे जाएगी मेरे ख्याल से। वेदर ओवरकास्ट ही है यहाँ पे भी, बारिश का मौसम हो रखा है हर जगह। चंडीगढ़ में भी यही हाल था, अम्बाला में भी यही है। अपने बच्चों से शुरू करो तुम पहन दोस्तों हमारी ट्रेन अम्बाला खड़ी है, हम अम्बाला पहुंच चुके हैं। तो यहाँ तकरीबन 5 मिनट खड़ेगी, उसके बाद फिर जल्दी चालू हो जाएगी हमारी दिल्ली की।
आप देख सकते हैं क्रॉसिंग होगी अब दिल्ली पठानकोट एक्सप्रेस के साथ। हमारी ट्रेन कुरुक्षेत्र जंक्शन पहुंच चुकी है, बिल्कुल ऑन टाइम पहुंची है। 2 मिनट बाद यहाँ से इसका डिपार्चर है। 2 मिनट के होल्ड के बाद हमारी ट्रेन यहाँ से निकल रही है अभी। आप देख सकते हैं किसी ने हाथ निकाला हुआ है बाहर खिड़की के और वो फ़ोन से वीडियो बना रहा है। लगता है जाना पहचाना लग रहा है। वो हाथ जाना पहचाना सा लग रहा है। अब हमारी ट्रेन करनाल पहुंचने वाली है, ऑन टाइम है बिल्कुल। ये है करनाल रेलवे स्टेशन। वंदे मातरम भारत बनी है। हमारी इच्छा है
भरने में लगा हुआ है। यहाँ काफ़ी भीड़ थी, अभी खाली 2 बंदों ने पानीपत उतरना था, तो अब जाके हमें वो वाली सीट मिली है। मेरे सारा रिजर्वेशन में भी जनरल वाला हाल हुआ पड़ा था। हम पानीपत पहुंचने वाले हैं। ये आउटर है पानीपत। तो भाई हम आखिरकार पानीपत पहुंच गए हैं। सफ़र काफ़ी मज़ा आ रहा है क्योंकि मौसम ठंडा हो चुका है, इस करके ठंडी ठंडी हवा लग रही है। पाँच मिनट ट्रेन रुकेगी, उसके बाद डिपार्चर हो जाएगी यहाँ से। तो बाद मिलेंगे आपको अगले स्टेशन। पानीपत से खुल गई हमारी ट्रेन।
मेट्रो से उतर के पूछ लेंगे मेट्रो से उतर के पूछ लेंगे 20 मिनट लगेगा। नमकीन चाप ले बोल कौन तेरे सीट नंबर का है? मैं तेरे सीट नंबर का है कौन? अब हमारी ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचने वाली है। आप देख सकते हैं ये प्लेटफॉर्म नंबर 5 की ओर जा रही है। तो गाइस हम दिल्ली पहुंच गए 4 घंटे का सफ़र करने के बाद। 9 बजे निकले ट्रेन और 12:30 बज रहे हैं। 15 मिनट पहले है थोड़ा। तो वैसे आखिरकार हम दिल्ली पहुंच चुके हैं। यहाँ से हम पहले अक्षरधाम मंदिर जाएंगे, उसके बाद अलग अलग एरिया जाएंगे, फिर वहाँ के आपको व्यू, खाने का, फूड, कुछ भी दिखाएंगे आपको।